My name is Mohammed Ghulam Rabbani. I'm a professor of Jahangir University, Dhaka, Bangladesh. Well, Doda mein ye apni nawiyat ki pehli international conference hai. I came to know earlier that this city and this Chenab Valley and Doda city is known for its communal harmony. And I can see now the way you people are living together, cooperating each other, is really fantastic. So this, you can give a message to the all people of South Asia. तो मैं वादी कश्मीर से ताल्लुक रखती हूँ, तो जो ही हमने सुना कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, तो हम वहाँ से यहाँ आए इसलिए सो दैट कि हम भी अमन के बारे में बात करें, भाईचारे के बारे में बात करें. एंड सिंस माय अराइवल आई हैव बीन अमेज्ड बाय द हॉस्पिटैलिटी ऑफ यू डोडा पीपल. My name is Mohammed Ghulam Rabbani. I'm a professor of Jahangir University, Dhaka, Bangladesh. Sir, tell you what your experience. You come from Bangladesh in a remote area of Jammu and Kashmir. What is your experience and what you feel from here? Thank you. I know I arrived yesterday and it was, you know, sort of, you know, adventure for me to come here in Doda. And it was bit, you know, comfortable also because some of my JNU friends was with me. And since my arrival, I have been amazed by the hospitality of you Doda people. And this city is a very nice city. And I am enjoying each and everything of this city, especially the conference. You know, I came to know earlier that this city and this Chenab Valley and Doda city is known for its communal harmony. And I can see now the way you people are living together, cooperating each other, is really fantastic. So this, you can give a message to the all people of South Asia for communal harmony and people to people cooperation. And you know, the theme of this conference is a message of benevolence, love and peace in the Indo-Pak Urdu literature. So there will be lots of paper in this conference, in the next technical sessions. With those papers, I think one you know, one general message is that is the South Asian states should cooperate each other for the betterment of all the people of South Asia, irrespective of, you know, nationality, race, caste and religion. We all want people's benefit. We want people's development, and we should all work together for the betterment of the people of South Asia. This, sir, is the message of this conference. What, tell me about the, what is the Urdu language? What do you think about Urdu languages? You know, Urdu is it is a very sophisticated
language in this subcontinent, and this language has contributed very significant way in the development of politics and also literature. And you know, especially I should say, Sufism was promulgated by Urdu, and you know, the literature in Urdu is very rich. And I can tell you the name of from Khosru Ghalib and up to Sadat Hasan Manku. Sadat Hasan Manku has written a lot. You know, his writings are great shatter to the problems and problems of politics and society also. So yes, Urdu literature is very rich, and it has contributed to the political and cultural development of this subcontinent in a very significant way. Thank you. जहाँ पर ये डोडा में आलमी कॉन्फ्रेंस हुई, इसके बारे में हमें बताएं कि आपको कैसा लगा और ये जो अमन पे ये कॉन्फ्रेंस हो रही है तो इसके बारे में आपका क्या ख्याल है? जहाँ तक कॉन्फ्रेंस का ख्याल है, जैसा कि मैं पहले बता चुकी हूँ, जो ही हमने सुना कि अमन पे बात हो रही है, कॉन्फ्रेंस अमन पे हो रही है, तो हमने सोचा कि इससे बड़ा प्लेटफॉर्म हमें और क्या मिल सकता है कि हम भी अमन की बात करें। तो मैं वादी कश्मीर से ताल्लुक़ रखती हूँ, तो जो ही हमने सुना कॉन्फ्रेंस होने जा रही है तो हम वहाँ से यहाँ आए इसलिए सो दैट कि हम भी अमन के बारे में बात करें, भाईचारे के बारे में बात करें, तो इस वजह से हम वहाँ से यहाँ आ गए। और कॉन्फ्रेंस की बात मैं करूँगी तो यहाँ की कॉन्फ्रेंस मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई। यहाँ के लोग बहुत अच्छे हैं, यहाँ की जो मतलब जो इंतज़ामिया है यहाँ का वो भी बहुत अच्छा है, तो इस चीज़ के हम कायल हो गए। जैसे कि आप ध्यान देंगे, जो उर्दू ज़बान है वो हमारी सरकारी ज़बान है जम्मू कश्मीर में, ऐसी ऐसी कॉन्फ्रेंसें मुनाकद करने से कितना फ़ायदा होगा उर्दू ज़बान को, जो यहाँ पर आप लगभग हमारे सरकारी दफ्तरों से गायब हो गए? अगर मैं उर्दू के हवाले से बात करूँगी, मैं उर्दू की ही स्कॉलर हूँ, हाँ ये बात सही है कि उर्दू यहाँ की सरकारी ज़बान है, लेकिन सरकारी अगर हम देखा जाए तो यहाँ पे अब ऑफिसेज़ की बात करेंगे या सरकारी दफातर बात करेंगे, यहाँ पे उर्दू का अब जो चलन है वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। तो इस हवाले से ऐसी कॉन्फ्रेंस अगर हम मुनक़द करेंगे तो इसका बहुत बड़ा हाथ हो सकता है कि हम उर्दू ज़बान को वापस उसी मयार पे लेके जाए जहाँ पे वो थी, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि जो उर्दू ज़बान है, मुझे लगता है कि उर्दू बहुत खूबसूरत ज़बान है, मीठी ज़बान है, जब हमने एहसासात जज्बात का इजहार उर्दू में ज़्यादा अच्छे से कर पाते हैं, लेकिन आए दिन हम देखते हैं जो उर्दू का चलन है वो धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है। इसके लिए हमें चाहिए कि हम कॉन्फ्रेंसेस सेमिनार्स उर्दू में ही उर्दू के हवाले से बात करें, उर्दू की इम्पोर्टेंस हम इसके बारे में बात करें, सो दैट कि हम दोबारा उर्दू ज़बान को उस लेवल उस मयार तक ला सकते हैं। इसके लिए हमें कॉन्फ्रेंस ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्फ्रेंसेस करनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा सेमिनार्स करनी चाहिए, और हो सके तो हमें वर्कशॉप्स करनी चाहिए। जैसे कि सरकार की तरफ से बड़े बड़े जो भी प्रोग्राम होते हैं उनको यहाँ श्रीनगर में मुंतकिल किया जाता है या वो जम्मू में मना कर दिए जाते हैं। डोडा जैसे कि दूर दराज पहाड़ी ज़िला है और यहाँ पर ज़िला इंतजामिया और डिग्री कॉलेज डोडा ने इतनी बड़ी कॉन्फ्रेंस मुनाकद की, इसके लिए आप क्या कहते हैं? अगर मैं कॉन्फ्रेंस की बात करूँ, पहले मैं डोडा के बारे में बात करूँगी। हमने भी सुना था डोडा एक ऐसी जगह है जहाँ पे मतलब पता नहीं कैसे क्या लोग रहते हैं, यहाँ की जो मतलब जो पहाड़ियाँ है वो बहुत ज़्यादा डरावनी है, यहाँ के रास्ते बहुत ख़राब है, आए दिन एक्सीडेंट्स होते रहते हैं, तो इस वजह से मुझे भी मना किया गया था पहले कि आप डोडा ना जाएं। लेकिन फिर मैंने एन मौके पे बता दिया कि नहीं, मुझे जाना है, मुझे डोडा देखना है, मुझे कॉन्फ्रेंस अटेंड करनी है। तो वहाँ से मैं यहाँ जब आई, मुझे डोडा के बारे में ये कहूँगी, ये बहुत खूबसूरत जगह है, और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट यहाँ पर ये है कि यहाँ का जो कॉलेज है छोटा सा कॉलेज है, और इस लेवल का इन्होंने इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस यहाँ पे इसका इनाकाद किया, इसके लिए ये सच में मुबारकबादी के मुस्तहिक है। मैं इतना कह सकती हूँ, मैं मतलब सच में मेरे दिल से ये अल्फाज निकल रहे हैं कि ऐसी कॉन्फ्रेंस आज तक मैंने कहीं पे अटेंड नहीं की है। कश्मीर यूनिवर्सिटी में आए दिन हम देखते हैं कॉन्फ्रेंसेस होती रहती है, लेकिन इस लेवल की इस मयार की कॉन्फ्रेंस हम पहले मतलब पहली बार देख रहे हैं, इसके लिए हम इन सबको मुबारकबाद पेश करते हैं। And I wish I could deliver my speech in Urdu, but please pardon me. I'm going to deliver my speech in English. Dignitaries on stage,
Dr. Mahmoud Riyazahman. He was the first to employ these languages for literary purposes. In his time, Urdu was used by Sufis in promulgating their messages across the subcontinent. And you know, love and peace were the spiritual context of Sufism in the Indian subcontinent. Khosrow was a classical Sufi musician and regarded as the father of Qawwali. He also introduced Ghazal in India, and benevolence and love were the message of his Ghazals and Qawwalis. Mirza Ghalib, Altaf Hussain Ghali, Allama Iqbal and Fayez Ahmed Fayez are arguably the best poets who have discussed. जब भी अमन के इस्लाम के हम पौधी शायद अदब समाज को पैदा करता है, समाज नदीम को पैदा करता है, क्योंकि अदब दुनिया का वाहि सचिश्मा है जिसने हर दौर में इंसानी फला और इंसानी इश्यू के बताएं यहाँ पर जो आज आदमी कॉन्फ्रेंस हो रही है डोडा में, तो इस हवाले से मैं बताएं कि कहाँ कहाँ से मदद देना रहे हैं और आपकी कैसी तैयारी रही, आपको किन किन चैलेंजों का सामना करना पड़ा? ये मैं इतना बता दूं आपको कि अर्सवाइल डिस्ट्रिक्ट डोडा में ये अपनी नवियत की पहली इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस है और बड़ी खुशाइंद बात यह है कि हमारे डेलीगेट्स जो हैं दो ईरान से, दो लड़कियाँ ईरान से आई हैं, एक प्रोफेसर साहब हमारे बांग्लादेश से हैं इकरामुद्दीन, उसके बाद इजिप्ट से एक प्रोफेसर साहब आए हैं। तो इसमें जहाँ तक हमारा मकसद है कि फर्स्ट तो यह कि उर्दू लैंग्वेज की प्रमोशन का है हमारा, कि भाई अगर आज दूसरी लैंग्वेजेस के भी हम उर्दू में ट्रांसलेट कर सकें तो हमारे पास एक रिसोर्स जो ह्यूमन रिसोर्स कॉलेज में रहता है, तलबा तालबात रहते हैं, तो एक एक ऐसा भी है कि वो जो हमारी कल्चरल हेरिटेज होता था कि भाईचारा आपस में इंसान दोस्ती और अमन की बातें होती, लेकिन आज के दौर में थोड़ा सा उससे लोग हमारे बच्चे परे जा रहे, तो हमने चाहे उनके एक प्लेटफॉर्म हम प्रोवाइड करें, तो मुझे लगता है इससे अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं मिल सकता था उनको, क्योंकि अदब जो है, अदब ही जो है समाज पैदा करता है और समाज अदीब को पैदा करता है। अदब दुनिया का वाहिद सरचश्मा है जिसने हर दौर में इंसानी फला और इंसानी इश्यू की अस्तवारी के साथ साथ इंसानियत के लिए अमन और मोहब्बत की जड़ों को फरोगी अता की है। तो इससे मेरी ये उम्मीद है कि जो हमारे यहाँ से डेलीगेट्स हैं, जो अदब से वाबस्ता लोग हैं, ये कॉन्फ्रेंस उनमें एक नई सोच को बढ़ावा देने में अहम रोल अदा करेगी। और अल्लाह से दुआ गो हूँ कि हमारी अदना सी कोशिश अमन के लिए, तरसी दुनिया के लिए एक मुस्बत कदम साबित हो। सर, जैसे कि हमें बखूबी वाकिफ़ हैं कि उर्दू जुबान जो है वो रियासत जम्मू कश्मीर की एक सरकारी जुबान होने के साथ साथ यहाँ के अमन के लिए भी बेहतरी, और आपने उसी अमन को बहाल करने के लिए कॉन्फ्रेंस मुनाकद की डोडा जैसे पहाड़ी ज़िला में, तो आपको यहाँ पर तमाम लोगों से तावन हासिल हुआ। हाँ, ये भी बहुत अच्छी आपने बात कही कि वाकई जो मेरा कॉलेज का खर्चा तो बहुत ही कम हुआ है, तो हमें स्पॉन्सरशिप बाहर से लोगों ने दी, जैसे खान प्लाजा ने हमें 10 रूम्स दिए, उसमें VIP रूम्स से विदाउट एनी फ्री ऑफ कॉस्ट, उसके बाद दूसरे बुक रिलीज की उसका भी पैसा भी बाहर से है। तकरीबन सिविल सोसाइटी में ने बहुत हमें मदद की है, और देवर अगर हम एक कदम आगे थे तो वो 10 कदम हमारे पास आए, तो वो बहुत इसमें खुश है, और मुझे लगता है कि आगे भी हम इस तरह के प्रोग्राम आगे भी हम करेंगे इंशाल्लाह। शुक्रिया।